पनियरा क्षेत्र के अनंतपुर मोथी में कट लगने से सारस की मौत। खबर उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले से है, जहां पनियरा थाना क्षेत्र के ग्राम सभा अनंतपुर मोथी में हाईटेंशन तार की चपेट में आने से एक सारस पक्षी की मौत हो गई। इस बात की जानकारी आलोक बिहारी मौर्य ने दी। उन्होंने बताया कि पनियरा क्षेत्र के ग्राम सभा अनंतपुर मोथी में सड़क किनारे से हाईटेंशन तार गुजरा है, जहां एक सारस पक्षी हाईटेंशन तार की चपेट में आ गया। सड़क किनारे मृत पड़े पक्षी सारस को देख इसकी सूचना वन विभाग को देने का प्रयास किया जा रहा। वन विभाग के आने के बाद ही सारस पक्षी को दफन होगा।